हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल होम्योपैथ लैब। आज एक वीडियो दिखाने वाला हूँ। खांसी की दवा है उसमें, जो आपने नहीं देखा होगा। अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक वीडियो को करें। ये आप देख सकते हैं होम्यो कफ सिरप। ये मात्र 20 रुपए का है। ये दे सकते हैं आप, मात्र 20 रुपए। ये सूखी खांसी या कफ वाली खांसी में लाभदायक है। धन्यवाद।